हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो ऑफ वायर टेक्निकल के नए वीडियो में स्वागत है। तो मैं आपके लिए आज लाया हूँ, तो आप जान ही चुके होंगे क्या, ये है फिडजेट स्पिनर। मैं फिडजेट स्पिनर का अनबॉक्सिंग करूँगा। तो बिना टाइम गवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ यासिर, आप देख रहे हैं वायर टेक्निकल। आपके सामने है ईकाम का हैंड स्पिनर। मैंने इसे अमेज़ॉन से परचेस किया है, तो आप भी इसे परचेस कर सकते हो। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, बेस्ट बाय लिंक जो हमेशा देता हूँ। तो ये है हाई परफॉर्मेंस बेयरिंग हैंड स्पिनर, ईकाम की ब्रांडिंग, और ये है रेड और ब्लैक में। तो तीनों दिखा देते हैं आपको हम लोग ईकाम की। तो जल्दी से टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सबसे पहले रेड खोलते हैं। तो रेड है, मैं इसके बात करूँगा। रेड और ब्लैक कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। और अब स्टार्ट करते हैं वाइट। तो आप वाइट भी देख ही सकते हो। वाइट इज ऑल्सो वेरी नाइस। एंड लास्ट एंड द लीस्ट बट नॉट लीस्ट इज ब्लैक। मुझे तो सबसे ज़्यादा रेड पसंद आया। मैं तीनों दिखाता हूँ आपको स्पिन करा के। तो आप ये स्पिनर बहुत जगह पे यूज़ कर सकते हो। अगर आपको कुछ करने का मन नहीं कर रहा है, कुछ काम में मन नहीं लग रहा है, तो आप ये फिडजेट स्पिनर काम में ले सकते हो। वैसे तो ये फिडजेट स्पिनर टॉय बच्चों के लिए आता है, टॉय माना जाता है, बट ये बड़े भी यूज़ करते हैं। इसको मदद मिलेगा आपको रिलैक्सेशन में, एंटेनिसिटी में, और बहुत कुछ में ये काम आता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं इसका गिव अवे स्टार्ट कर चुका हूँ। तो गिव अवे स्टार्ट, मैं ये तीनों फिडजेट स्पिनर, तो गिव अवे स्टार्ट हो चुका है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब ज़रूरी है, तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। लाइक और शेयर ज़्यादा मायने रखता है। आप सब्सक्राइब और कमेंट करें ताकि मैं इसे भेज सकूं फिडजेट स्पिनर को, जो विन करेगा। ओके, 10 दिन तक चलेगा आज से गिव अवे। तो ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग। दिस इज़ वायर टेक्निकल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।